कोडरमा का एक छुपा हुआ जन्नत, जहां पहाड़ों के बीच से स्थित है बिरिंदाहा वाटरफॉल। कोडरमा जंक्शन से लगभग 15-20 किलोमीटर दूर, शहर की भीड़ से दूर, सिर्फ शोर है तो बस पानी का, और सुकून है दिल को छू जाने वाला। बरसात के मौसम में ये जगह और भी जिंदा हो उठती है। हर गिरती बूंद के साथ नेचर अपनी कहानी सुनाता है। अगर आप नेचर, एडवेंचर और पीस पसंद करते हो, तो बिरिंदाहा वाटरफॉल, कोडरमा आपकी बकेट लिस्ट में जरूर होना चाहिए। प्राउडली फ्रॉम कोडरमा, झारखंड।